आज बहुत दिन में आया हूँ भाई यहाँ पर घूमने के लिए। कंधे दिख रहा ना तुझे? भाई साहब किस्मत वाले हो तुम तो। अरे मर गया। वो टक्कर मार के न्यू कह रहा और किस्मत वाले हो? क्या कह रहा है? हाँ भाई साहब सही कह रहा हूँ मैं। किस्मत वाले हो आप। जो आज मैं छुट्टी पे हूँ, बाइक चला रहा हूँ, वरना ट्रक चला रहा हूँ मैं। सॉरी भाई साहब, सॉरी भाई साहब। A few moments later. मार दिया वो, ठीक है।